अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किसी भी घर का, हवेली का या कैटल फार्म का जो मेन फिक्स्ड डोर होता है वो कैसे फिक्स किया जाता है। सबसे पहले आपने जिस जगह दरवाज़ा लगाना है वो दरवाज़े की पैमाइश के हिसाब से वो जगह छोड़ देनी है, उस जगह चिनाई नहीं करनी। इसके बाद आपने दरवाज़े के दोनों तरफ ईंटों की चिनाई करके कॉलम तैयार करना है, जिसको हम आम तौर पर कोला भी कहते हैं। और ये जो ईंटों का कॉलम होगा इसको अंदर से आपने खाली छोड़ना है और उसकी दरवाज़े वाली साइड पर कटिंग करके जो दरवाज़े के बैरे होते हैं उनके हिसाब से फिर आपने उसको कंक्रीट बनाकर भर देना है। और फिर आपने चिनाई के कॉलमों को 6 से 7 दिन पानी लगाना है, जिसको हम टेक्निकल ज़बान में कहते हैं क्यूरिंग करना। क्यूरिंग चिनाई और कंक्रीट के लिए इंतहाई ज़रूरी है, इससे आपने गफलत नहीं करनी।